हाय दोस्तों, सुबह के न्यू ब्लॉग के साथ मैं अनिल आप सब लोगों में स्वागत करता हूं। अभी रेडी है कि फटाफट में बाहर के निकल गई अभी ड्यूटी। तो ड्यूटी जाने के टाइम में रास्ते में बारिश हो रहा था, सुबह कोई लोग वगैरह नहीं था और आके मैं पहुंच गया मेरा के फ्रेंड का फार्म हाउस में। अभी मैं घूम रहा हूँ, वो मेरे को दिखा रहा है, बहुत बड़ा फार्म हाउस वो बना है। उसके बाद देख सकते हो, उसके बाद में चली गई एक मंदिर विजिट करने के लिए। उसके बाद ख़त्म करके फिर से मैं आ गया बस स्टैंड में। अभी मैं बस को वेट कर रहा हूँ। तो आज का ब्लॉग मेरा यहीं पर ख़त्म होता है। तो ब्लॉग आप लोग को अच्छा लगेगा तो आप लोग जरूर लाइक कीजिए।